ये गाड़ी के चिमटे हैं, चिमटे के बुश खराब हैं। यहाँ से दोनों बुश चेंज होंगे, एक ये बुश है और दूसरा बुश ये दोनों बुश खराब हैं। ये दोनों बुश अभी चेंज होंगे। इस गाड़ी के जेड लिंक काफ़ी ज़्यादा ख़राब हैं, तो जेड लिंक भी अभी हम चेंज करेंगे। एक्सल भी खोल लिए। ये गाड़ी जब मोड़ते थे तो टक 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 की आवाज़ आती थी। ये गाड़ी के जो एक्सल हैं, ये एक्सल की ये किटें जो बाहर वाले होती हैं ये ख़राब हो गई। ये गाड़ी मंडी बहावलदीन से आई है जी, और इस गाड़ी का काम है सस्पेंशन का। इस गाड़ी की सस्पेंशन नीचे से काफ़ी ज़्यादा आवाज़ कर रही थी। इसके अलावा ये गाड़ी की जनरल ट्यूनिंग होने वाली थी। इस गाड़ी का कैटालिटिक कन्वर्टर साफ होने वाला है। इंजन की एवरेज, गाड़ी की फ्यूल माइलेज बिल्कुल ठीक नहीं है। इस गाड़ी को सही करने के लिए हमने इस गाड़ी का सारा सामान खोल लिया जी। ये सारा सामान जब हमने खोला है तो इस गाड़ी के अंदर क्या क्या प्रॉब्लम हमें नजर आई हैं वो आपके साथ शेयर करते हैं। गाड़ी के दोनों शाख हमने खोले हैं। दोनों शाख में से एक लेफ्ट साइड का शाख प्रॉब्लम कर रहा था, जिसकी वजह से दोनों शाख खोले हैं ताकि प्रॉपर तरीके से इस गाड़ी का काम हो। इसके बाद गाड़ी के ये डिस्क रूटर हैं, डिस्क रूटर के ऊपर लाइनिंग आ गई है। अभी इसको टूल लगवाएंगे। टूल लगवाने के बाद ब्रेक पैड नहीं डालेंगे तो ये गाड़ी की ब्रेक अच्छी हो जाएगी और ब्रेक की पकड़ भी, ग्रिप अच्छी हो जाएगी। दोनों डिस्क रूटर को टूल लगेगा। इसी तरह आगे आ जाएंगे। ये गाड़ी के चिमटे हैं, चिमटे के बुश खराब हैं। यहाँ से दोनों बुश चेंज होंगे, एक ये बुश है और दूसरा बुश ये दोनों बुश खराब हैं। ये दोनों बुश अभी चेंज होंगे तो गाड़ी के नीचे आने वाला सस्पेंशन का जो बैड साउंड है वो ऑफ हो जाएगा। आगे चलते हैं तो गाड़ी के बाल जॉइंट है। ये बाल जॉइंट काफ़ी हद तक बेहतर हैं और ये अभी साथ दे रहे हैं। ये दोनों बाल जॉइंट चल जाएंगे। इसके बाद ये कट बुश हैं, ये बैलेंसिंग रॉड के साथ होते हैं, ये नए डलेंगे। ये अक्सर ख़राब हो जाते हैं, लूज हो जाते हैं, ठीक है। इसके बाद ये गाड़ी की एक लेफ्ट या राइट साइड से आवाज़ आ रही थी तो दोनों हब हमने खोल लिए हैं। इसमें हम आपको दिखाते हैं। ये लेफ्ट साइड की हब है जी, इसकी हब में आवाज़ है। अभी चेक करवाते हैं आपको। ये हब में आवाज़ है और ये ठीक है। अभी ये आपका बैरिंग चेंज होगा। इस गाड़ी के जेड लिंक काफ़ी ज़्यादा ख़राब हैं, तो जेड लिंक भी अभी हम चेंज करेंगे। और सबसे आखिर पे ये गाड़ी का स्टीयरिंग रैक है। स्टीयरिंग रैक काफ़ी ज़्यादा लूज हो गया है, इसके अंदर पानी चला गया, इसकी सील ख़राब हुई, जिसकी वजह से स्टीयरिंग रैक लूज हो गया और लूज होने की वजह से गाड़ी के अंदर बैड साउंड आना शुरू हो गया। तो इस बैड साउंड को ऑफ करने के लिए हमने क्या किया कि ये गाड़ी का मुकम्मल सस्पेंशन खोल लिया, गाड़ी की एक्सल भी खोल लिए। ये गाड़ी जब मोड़ते थे तो टक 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 की आवाज़ आती थी। ये गाड़ी के जो एक्सल हैं, ये एक्सल की ये किटें जो बाहर वाले होती हैं ये ख़राब हो गई। ये दोनों साइडों की चेंज होंगी और जब ये चेंज होगी तो गाड़ी के अंदर आने वाला ये बैड साउंड जो है टक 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 वाला वो भी ख़त्म हो जाएगा। ये गाड़ी मंडी बहावलदीन से आई है गाड़ी का काम करवाने के लिए। ये कस्टमर दुबई में होते हैं। उस जगह पे इन्होंने हमारी वीडियो देखी और देखने के बाद ये आशिफ ऑटो पे आए। इस गाड़ी की जनरल ट्यूनिंग थी वो भी हमने कंप्लीट किया। अभी आपको नज़र आ रहा होगा कि गाड़ी का मैनिफुल खुला है और मैनिफुल खुल के भी साफ़ होके लगा है। इस गाड़ी के अंदर कूलेंट भी डालेंगे, इंजन ऑयल भी अच्छा डालेंगे। हर चीज़ अच्छी डालने के बाद गाड़ी की पिक एवरेज अच्छी हो जाएगी और बैड साउंड ऑफ हो जाएगा। आशिफ ऑटो केयर, EFI इलेक्शन इनकार, इसी गुजरांवाला रोड, ना चौका, अहमदाबाद। अल्लाह हाफ़िज़।